हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है, वैसे मैं आज आपको इसमें हॉर्न का जो रिले वाला हॉर्न होता है उसका मैं आपको इसमें डायग्राम दिखाने वाला हूँ। किस तरह वायरिंग करनी है, बैटरी से किस तरह लेना है, वो पूरी तरह आपको यहाँ डायग्राम दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना एंड तक, तो आपको पूरी वायरिंग समझ में आ जाएगी। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये दिख रहा होगा, ये है बैटरी, ये रिले है, ये स्विच के दो वायर आते हैं, वो वायर है, और ये हॉर्न है, ये दो ही हॉर्न है। तो इसकी वायरिंग किस तरह करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो स्विच से दो वायर आए हुए हैं, ये देखिए, इन दोनों वायर को हम इसके 85 और 85 में देंगे। कोई भी किसमें दो, इसमें भी ये वायर दे सकते हो, ये भी दे सकते हो, कोई कोई अल्टी पल्टी दे सकते हो, उसमें कोई इश्यू नहीं है। एक वायर गया 85 में और दूसरा वायर भी गया 85 में। ये रिले के सामने सामने होता है, आमने सामने। आप वहाँ से आमने सामने ऐसे लगा लेना। ये गया 85 में, ओके। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ आपको 30 लिखा हुआ दिख रहा होगा, ये देखिए। तो बैटरी का जो प्लस है वो आएगा यहाँ से इस 30 में। तो बचा है ये 87। तो फ्रेंड्स, ये 87 है, ये रिले से होकर हॉर्न के एक सिरे पे जाएगा। ये देखिए, ये गया एक सिरे पे हॉर्न के। तो बचा दूसरा हॉर्न। तो यहाँ से एक कनेक्शन लेके, इस वायर से ही ऐसा कनेक्शन लेके इसके इस सिरे पे लगाना है। ये हो गया, इसके एक सिरे पे वायर लग गया, इसके एक सिरे पे वायर लग गया, दोनों के सिरे पे वायर लग गया। इसके बाद क्या करना है, एक दूसरा वायर लेना है, वो हॉर्न के इस सिरे से लेकर उसके दूसरे सिरे में लगाना है, और इसका जो सिरा है इससे वायर लेकर वो लगाना है अर्थ, ग्राउंड। मतलब जो बाइक हो या कार हो, उसके जो बॉडी होते हैं उसमें इसे ग्राउंड कर देना, अर्थ करना है। चेसी में नट बोल्ट होता है, वहाँ लगाकर आप इसे कस लेना, इस वायर को, ग्राउंड को अर्थ कर लेना। तो ये हो गया इसका वायरिंग पूरी तरह। ये है हॉर्न का वायरिंग, ये पूरे रिले का वायरिंग है, ये देख लीजिए आप। अच्छे से पकड़ता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट लेना, मतलब आपको लगाने में आसानी हो जाए। देख लीजिए फ्रेंड्स। तो वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, और जाते जाते मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।